तुम भूत नहीं हो? ओ अच्छा अच्छा, मैं समझ गई। कोई तुमको भूत कहता है तो तुम्हें बुरा लगता है ना? और लगना भी चाहिए। तुमने तो प्यार में जान दी है, और वो लोग जो प्यार में जान देते हैं वो भूत थोड़ी होते हैं। वो तो आशिक होते हैं। तुम आशिक हो ना?